हे गाइस, वेलकम टू काजल किचन चैनल। आइए देखते हैं आज आपके सामने नया रेसिपी लेके हाजिर हूँ। जो काढ़ा बारिश के दिनों में इसका बहुत ही उपकारिता है। आपको भी भीग कर, जैसे सर्दी खांसी, आपको जुकाम है तो हफ्ता में 2 बार एक काढ़ा को पिए, बहुत ही फायदेमंद। आपका सर्दी खांसी भी दूर होता है। साथ में आप थोड़ा सा योगासन व एक्सरसाइज के साथ ये काढ़ा पिए तो आपको सेहत हमेशा सुस्त और स्वस्थ रहेगा। तो आइए देखते हैं कैसे हम इस काढ़ा को बनाते हैं। ये काढ़ा के बहुत ही उपकारिता है, तो आप ज़रूर पिए। और चले गाइस, लेट्स स्टार्ट। इस काढ़ा के लिए सबसे पहले मैं सारे सामान को धोकर अच्छी से सुखा कर रखी हूँ। धोने के बाद इसको कुछ देर फैन के नीचे रखा हूँ। आइए देखते हैं सबसे पहले पुदीना। ये जो पुदीना है हम थोड़ी सी ये धोकर अच्छा से रखकर थोड़ा डंडी के साथ लिया है। डंडी को हम फेंकना नहीं। ये तुलसी को भी लिया है हम अच्छा से। ये तुलसी पत्ते को दोनों तरफ देखकर लेना है, क्योंकि कभी तुलसी के पत्ते के पीछे फंगस भी रहता है, तो उसी पत्ता को आप लेना नहीं है। तो यहाँ पर आइए देखते, यहाँ हमारा तुलसी का डंडी है, वो भी फेंकना नहीं है। वही बहुत ही फायदेमंद, जितना तुलसी का पत्ता फायदेमंद है उससे 2 गुना उसका जड़ है। और अदरक, और हमने यहाँ लवंग लिया है, लवंग, और ये लवंग का पाउडर है। आप चाहे तो लवंग ज़्यादा ले तो पाउडर नहीं लेने का ज़रूरत है। अगर लवंग कम है तो पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ पर दालचीनी है, यहाँ गोल मरीच है, तो यहाँ पर अदरक को हमने कूट करके हेमादस्ता में यहाँ रखा है। और इलायची आपका इतना सारे है, इससे आप 10-15 इलायची दे सकते हैं। तो ये काढ़ा को आपने 15 मिनट तक उबालने के बाद इसको छान लें और थोड़ी सी ठंडा होने के बाद पिए तो आप देखेंगे, अगर हफ्ता में 2 दिन पिए तो इम्यूनिटी पावर भी बढ़ता है, और साथ में आपका थोड़ी सी अगर सर्दी खांसी होता है वो भी ठीक हो जाएगा। तो आइए हम काढ़ा को कैसे उबालते हैं। सबसे पहले आप पात्र, एक स्टील का बर्तन लेना है, नहीं तो आप मिट्टी का बर्तन भी ले सकते हैं, तो इसी में बा पीतल का भी ले सकते हैं। ये तीनों में कोई भी एक बर्तन आपको लेना है। लेने के बाद आप पानी को उबालें। पानी उबालने के बाद हम एक एक चीज़ को रखते हैं। पहले मैंने दालचीनी को डाला। दालचीनी को भी मैंने धोकर अच्छी तरह से रखकर इसको डाला। दालचीनी में भी गंदगी रहता है। तो उसके बाद हम डालेंगे लवंग, उसके बाद गोलमरीच, 10-15 इलायची, अदरक कूटा हुआ। अदरक को अच्छी से साफ कर लेना, दोनों तरफ से मिट्टी होती है। तो यहाँ पर लौंग की पाउडर, अगर लौंग के पाउडर आपके पास नहीं है तो लौंग थोड़ा ज़्यादा ही डालें, कहीं लौंग से ही खांसी वगैरह ठीक होती है। इसके बाद हम तुलसी के डांठिया जो है, ये जो तुलसी के डांठी है, तो इस तुलसी डांठी को हम डिप कर देंगे। और तुलसी के पत्ते भी जो है, ये तुलसी के पत्ते हमने धोकर दोनों तरफ से देखकर ही डाला है। ये तुलसी के पत्ते आप डालें। जब सर्दियों में, अब बारिशों में, पूरे सीजन में एक काढ़ा को आप पी सकते हैं। जब आपको ठंडी महसूस है, कभी खांसी हो रहा है, तो हफ्ता में 2 बार पिए। अगर आप नॉर्मल है तो हफ्ता में 1 बार पिए, तो जरूर इम्यूनिटी पावर भी बढ़ता है और आपको सुस्त रखेगा। और इतना सारे हम
हल्दी ना डाला है। और इस तरीका से हमने इसमें हम ढक्कन लगाएंगे नहीं, बिना ढक्कन का। वो आपने 15 से हाई फ्लेम में 15 मिनट तक इसको उबाले। अच्छा उबाल आ जाना चाहिए। वो पानी कुछ देर तक रिड्यूस हो जाएगा। जब रिड्यूस हो जाता है हमारा पानी 50%, तो हम इसको समझ लेना ये काढ़ा पूरा ही हो गया है। तो हम इसको थोड़ी सी ठंडा करके और इनको छान लेंगे। छानने के बाद तो हम इस काढ़ा को खाली पेट में सुबह या शाम को आप पी सकते हैं। इस तरीके से हमारा 5 मिनट हो चुका है और हमको ये 15 और 10 मिनट हम करेंगे। कुछ पानी रिड्यूस हो गया है। अगर ज़्यादा पानी रिड्यूस करना 20 मिनट तक आप पकाने के बाद अगर पिए और भी फायदेमंद है। कम से कम 15 मिनट तो होना ही चाहिए। और 20 मिनट में आपका 75 पानी रह जाएगा, 25% पानी इसका सूख जाएंगे। आइए देखते हैं। ये काढ़ा को मैं 20 मिनट तक उबाला और अभी छान लेते हैं। अगर आपके पास टाइम नहीं है, बहुत बिजी है, तो कम से कम 15 मिनट जरूर पकाइए और कुछ पानी आपका रिड्यूस हो जाएगा तो आप समझ जाएंगे ये काढ़ा तैयार है। तो उसके बाद छानकर इसका सेवन कीजिए। ये काढ़ा सेवन करने से आप बहुत ही उपकारिता है। तो आइए देखते हैं कैसे छानते हैं। आइए इसमें हम नींबू निचोड़ लेते हैं। आइए देखते हैं हमारा काढ़ा रेडी है। तो आपको सर्व करके बताते हैं। इसका ज़्यादा भी काढ़ा का तो वैसे ज़्यादा सेवन करना नहीं चाहिए, पर हफ्ता में 2 बार जरूर पिए। इसका फायदा उठाइए। जब आपको सर्दी खांसी जरूर होगा तो आप ये काढ़ा को सेवन करें तो आपको फायदा मिलेगा। तो आइए देखते हैं। मेरे वीडियो कैसे लगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और लाइक शेयर माय चैनल को सब्सक्राइब करना भूलना नहीं। बाय बाय, टेक केयर।